आज हम खुद कमाने लगे तो शौक खुद ही खत्म हो गए। पर जब पापा कमाते थे तो दुनिया की हर चीज खरीदने का मन करता था। आज हम रोज काम पर जाते हैं ताकि शौक नहीं, जरूरतें पूरी कर सकें। पर जब पापा कमाते थे तब किसी भी जरूरत की कभी कमी महसूस नहीं हुई। आज समझ में आया कि पापा क्यों कहते थे कि जब खुद कमाने लगोगे तब समझ में आएगा कि दुनिया क्या है। 4 पैसे कमाने आया शहर गाँव मेरा।